यह वीडियो केवल शैक्षिक और सूचना उद्देश्य के लिए है। इसमें दिखाए गए केस केवल परीक्षा में आने वाले महत्वपूर्ण न्यायिक निर्णयों के रूप में प्रस्तुत किए गए हैं। इसमें दिए गए सभी केस के निर्णय केवल सामान्य जानकारी के लिए हैं। हम किसी भी कानूनी मामले में व्यक्ति की गई राय या निर्णय के लिए जिम्मेदार नहीं है। यह वीडियो कानूनी सलाह का विकल्प नहीं है। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। डिक्टेशन की गति रहेगी 100 शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद। जीवन एक बहती नदी की तरह है, जो अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए अनगिनत मोड़ों से गुजरती है, कभी धाराएं तेज हो जाती हैं, कभी रास्ते में चट्टान आ जाती है, लेकिन नदी कभी रुकती नहीं, वह अपनी धारा में आने वाली हर रुकावट को पार कर आगे बढ़ती रहती है, क्योंकि उसका अस्तित्व ही प्रवाह में है, इसी तरह, जीवन में भी अनेक अवरोध आते हैं, कभी परिस्थितियां कठिन होती हैं, तो कभी लक्ष्य दूर नजर आता है, जन्म से लेकर मृत्यु तक, हर व्यक्ति अपनी अस्तित्व को बनाए रखने के लिए संघर्ष करता रहता है, कभी हालात के खिलाफ लड़ाई होती है, तो कभी समाज की बंदिशों से जूझना पड़ता है, यह सच है कि जीवन पर्यंत आपाधापी में अपने अस्तित्व को कायम रखना किसी चुनौती से कम नहीं, क्योंकि यहाँ हर कदम पर पर्वत से रास्ता बनाना पड़ता है, कई बार जीवन में ऐसी परिस्थितियां आती हैं, जब सब कुछ हमारे खिलाफ लगता है, लेकिन जो व्यक्ति ठहराव को स्वीकार करने के बजाय आगे बढ़ने का संकल्प लेता है, वही सच्ची सफलता का अधिकारी बनता है, पैरा। जब कोई बीज धरती में गिरता है, तो उसे अंधकार, मिट्टी और दबाव को सहन करना पड़ता है, लेकिन वह हार नहीं मानता, अपनी पूरी ताकत से वह मिट्टी को चीरकर ऊपर आता है और सूर्य की रोशनी को अपनाता है, यही जीवन का नियम है, हर बाधा के बावजूद आगे बढ़ते रहना, कई बार परिस्थितियां इतनी विकट हो जाती हैं कि आगे बढ़ने का हौसला टूटने लगता है, समाज की अपेक्षा, आर्थिक परेशानियां, रिश्तों में आई दरारें, यह सब मिलकर व्यक्ति को तोड़ने का प्रयास करती हैं, लेकिन जो इंसान अपने सपनों को जीवित रखता है, वही इन अवरोधों को पार कर आगे बढ़ता है, पैरा। जीवन में आने वाले अवरोधों कभी व्यक्तिगत होते हैं, कभी आर्थिक तंगी के रूप में सामने आते हैं, तो कभी समाज की मान्यताएं हमारे राह को कठिन बना देती हैं, कई बार हमारी अपनी ही नकारात्मक सोच और असफलता का भय हमें आगे बढ़ने से रोकते हैं, इसके अलावा, आलस्य और टालमटोल की प्रवृत्ति भी जीवन के विकास को बाधित करती है, विपरीत परिस्थितियां कभी ना कभी सभी के जीवन में आती हैं, लेकिन जो व्यक्ति उसका सामना करने के लिए तैयार रहता है, वह सफल होता है, लेकिन जो व्यक्ति ठहराव को स्वीकार करने के बजाय आगे बढ़ने का संकल्प लेता है, वही सच्ची सफलता का अधिकारी बनता है, अब्दुल कलाम एक साधारण परिवार में जन्मे, आर्थिक कठिनाइयों से घिरे होने के बावजूद उन्होंने अपनी शिक्षा पूरी की और अपनी मेहनत व लगन से भारत के मिसाइल मैन बन गए, अगर वे अपने संघर्षों से हार मान लेते, तो शायद वे अपने सपनों को पूरा नहीं कर पाते, उनका जीवन यह दिखाता है कि
परिस्थितियां चाहे कितनी भी कठिन क्यों न हो, अगर संकल्प मजबूत हो तो कुछ भी असंभव नहीं, विराम पैरा। जीवन में आने वाली चुनौतियां कोई रुकावट नहीं, बल्कि सीखने और निखारने का अवसर होती हैं, विराम। कई बार परिस्थितियां विपरीत होती हैं, विराम, लेकिन मजबूत इच्छा शक्ति हर कठिनाई को पार करने में सहायक होती है, विराम। असफलता का भय, नकारात्मक सोच और टालमटोल जैसी बाधाएं अक्सर राह में दीवार बनकर खड़ी हो जाती हैं, पर जब संकल्प अडिग हो, तो कोई भी बाधा टिक नहीं सकती, विराम। आत्मविश्वास के साथ किए गए प्रयास सफलता की नींव रखते हैं, विराम। जब हम अपने भीतर मैं कर सकता हूँ का भाव जागृत करते हैं, तो कठिनाइयाँ भी आसान लगने लगती हैं, विराम। लगातार प्रयास करना सफलता की कुंजी है, क्योंकि जो लोग अपने सपनों के लिए मेहनत करने से नहीं घबराते, वे अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेते हैं, इसके अलावा, सीखने की आदत डालना भी बेहद आवश्यक है, विराम। हर चुनौती से कुछ नया सीखने की प्रवृत्ति हमें और अधिक मजबूत बनाती है, विराम। गलतियों और असफलताओं से घबराने के बजाय उन्हें अपने अनुभव का हिस्सा बनाना चाहिए, विराम पैरा। सही सोच, अनुशासन और निरंतर प्रयास जीवन को एक नई दिशा देने में सक्षम होते हैं, विराम। इतिहास गवाह है कि जिन्होंने इन बाधाओं को पार किया, वे ही दुनिया में अपनी अलग पहचान बना सके, विराम। दरअसल, कई बार पहली बार की कोशिश में जब असफलता हाथ लगती है, तब व्यक्ति निराश हो जाता है, विराम। जबकि उसे अपनी असफलता को मंजिल पर पहुंचने की पहली सीढ़ी मानना चाहिए, विराम। बिना सीढ़ियों का सफर किए बिना सीधे छत पर नहीं जाया जा सकता है, और यही ठीक भी होता है, विराम। अचानक मिली उड़ान कुछ सुविधाएं दे सकती है, मगर जीवन तत्व मिलना एक प्रक्रिया का ही हासिल हो सकता है, विराम। असफलताएं अंत नहीं होती, बल्कि वे आगे बढ़ने का संकेत होती है, विराम पैरा। हर समस्या का समाधान होता है, बस सही दृष्टिकोण की आवश्यकता होती है, विराम। सकारात्मक सोच अपनाने से रास्ते खुद ब खुद खुलने लगते हैं, विराम। जो व्यक्ति अपनी गलतियों से सीखकर आगे बढ़ता है, वही जीवन में सच्ची ऊंचाइयों को छूता है, विराम। धैर्य और आत्मसंयम के साथ किया गया हर प्रयास एक दिन सफलता की ओर ले जाता है, विराम। निरंतरता और समर्पण के साथ आगे बढ़ते रहना ही जीवन का असली मंत्र है, विराम। चुनौतियों से डरने के बजाय उन्हें स्वीकार कर लेना चाहिए, क्योंकि यही अवरोध आगे बढ़ने की प्रेरणा देते हैं, विराम पैरा। बेगानी और गोल्डी बोली बोलने वाले जनजाति समाज के बच्चों को शिक्षा के प्रति रुचि बढ़ाने के लिए प्रौद्योगिकी परियोजना शुरू की गई है, विराम। आदिवासी बच्चों को क्षेत्रीय बोली में शिक्षा देने की तैयारी एक सराहनीय कदम है, विराम। कोई दो मत नहीं कि यह प्रयोग पूरे मध्य प्रदेश के जनजातीय इलाकों में लागू होना चाहिए, विराम। यह ऐसा दौर है जब क्षेत्रीय बोलियों को संरक्षण दिया जाना आवश्यक है, विराम। दरअसल, क्षेत्रीय बोली में शुद्धता कम हो रही है, वही लोग इसका प्रयोग भी कम कर रहे हैं, विराम। क्षेत्रीय बोली को दिनचर्या में शामिल किया जाना बेहद आवश्यक है, विराम। खड़ी बोली में लोग अंग्रेजी शब्दों का समावेश कर
बोलने लगे हैं विराम। लोक में रची बसी बोलियां सिमटती जा रही हैं विराम। क्षेत्रीय भाषाओं में प्राथमिक शिक्षा दिए जाने से इन्हें न सिर्फ बढ़ावा मिलेगा कोमा, बल्कि इनके माध्यम से भावी पीढ़ी अपनी मिट्टी और लोक संस्कृति से जुड़ी रह सकेंगे। विराम समाप्त।